नमस्कार साथियों, जीवन ज्योति डॉट शक्ति प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, मैं आपको आज बताऊंगा कलौंजी के तेल के बारे में। कहा जाता है कि कलौंजी का तेल मौत को छोड़कर हर चीज़ दे सकती है। कलौंजी का तेल इतना ही चमत्कारिक तेल है कि ये पैरालिसिस जैसी गंभीर बीमारियों में भी काम करती है और हमारे गले की श्वास नली में यदि कोई चीज़ फंस गई है तो उसको भी ठीक करती है। सांस यदि ठीक से नहीं आ रही है, आपके दिमाग में यदि बलगम जम गया है, कफ जम गया है, हमारे नाक में बलगम जम गया है, गले में खराश हो गई है, टॉन्सिल हो गए हैं, तो ये उसको भी ठीक करती है। हमारे यदि सीने में कफ है तो कफ को बाहर निकालती है और श्वास रोग में बहुत ही अच्छा काम करती है। बस हमें ये जानना है कि कलौंजी का तेल हम इस्तेमाल कैसे करें। साथियों, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ, कलौंजी का तेल बाज़ार में मिल जाता है, लेकिन मेरे पास तो मशीन है, मैं मशीन से निकाल लेता हूँ। यदि आपको कलौंजी का तेल बाज़ार से अच्छी क्वालिटी का मिलता है तो आप कलौंजी का तेल लें और उसके बाद में कलौंजी के तेल का प्रयोग कैसे करना है मैं बताता हूँ। पहले मैं आपको शुद्ध कलौंजी का तेल दिखाता हूँ कैसा होता है। यह है कलौंजी। मेरे पास एक छोटी सी मशीन है, मैं इसमें डाल देता हूँ, क्योंकि आजकल बाज़ार में शुद्ध मिलना बहुत मुश्किल है। कोई भी चीज़ शुद्ध नहीं मिलती है, इसलिए मैं आपको बताता हूँ कलौंजी का तेल कैसा दिखाई देता है। तो साथियों, अब हम देखते हैं कलौंजी का तेल। ये मैंने मशीन को ऑन कर दिया है। ये देखिए, ये मशीन चालू हो गई है और अब आपको कलौंजी का तेल दिखाई देगा। ये देखिए साथियों, कलौंजी का तेल नीचे गिरने लगा है। यह है शुद्ध कलौंजी का तेल। तो इसी तरह साथियों, ये कलौंजी का तेल, ये देखिए, ये तेल निकल गया है। अभी और तेल निकल रहा है इसमें। ये देखिए, कलौंजी का तेल और कलौंजी आयुर्वेद के अंदर अपना बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है। ये वही कलौंजी है जो हम मसाले में भी खाते हैं, कई बार अचार में भी डाला जाता है। जैसे आम का अचार है या किसी भी चीज़ का अचार है तो उसमें हम कलौंजी डालते हैं और कलौंजी को मसाले के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। साथियों, ये देख रहे हैं आप, ये कलौंजी का तेल, इसको बाज़ार में ब्लैक सीड ऑयल के नाम से भी मिलता है। थोड़ा महंगा होता है तेल, लेकिन अगर 2 बूंद तेल किसी को लकवा हो गया हो तो तुरंत ही यदि उसकी नाक में 2 बूंद कलौंजी का तेल डाल दिया जाए तो उसका लकवा ठीक हो जाता है। ये देखिए साथियों, ये कलौंजी का तेल निकल रहा है और इस कलौंजी के तेल की हम काली चाय बना करके उसके अंदर डाल के जब पिएंगे तो तुरंत ही हमारे पूरे श्वास नली जाम हो गई है। जो एक तो आपको खराटे नहीं आएंगे, रात को सोते समय जो खराटे आते हैं, खराटे बहुत ही खतरनाक होते हैं, तो खराटे नहीं आएंगे और आपके सीने में जितना भी कफ जमा है, बलगम जमा है, वो सब पूरी तरह साफ़ हो जाएगा। वैसे तो आप जब कलौंजी का तेल पिएंगे तो पहले आपको बड़ा अजीब लगेगा, किंतु बाद में धीरे धीरे अच्छा लगने लगता है। 2 बूंद कलौंजी का तेल नाक में डालते ही पूरा शरीर एकदम झन्नाटेदार
करंट मारता है, तो 1-2 बार तकलीफ़ होती है, लेकिन बाद में हमें सहने की आदत होती है। ये देखिए साथियों, ये कलौंजी का तेल निकल गया है। अब इसकी काली चाय कैसे बनाएंगे मैं आपको बताता हूँ। तो साथियों, मैंने आपको कलौंजी के तेल के बारे में बताया था कि कलौंजी का तेल कैसे निकाला जाता है, और मेरे पास तो मशीन है, आपके पास नहीं होगी तो आप बाज़ार से ही कलौंजी का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, बलद बाज़ार से कलौंजी का तेल ले सकते हैं। तो साथियों, कलौंजी के तेल की चाय मैं बताना चाहूँगा इसके क्या क्या फ़ायदे होंगे। जैसे कि मैंने फ्लेम ऑन कर दिया है और ये हमने 1 कप पानी लिया। इस 1 कप पानी में हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। ये इतनी काली मिर्च ले लीजिए, इसको हमने डाल दिया है इसमें। ये थोड़ी सी लौंग, ये भी डाल दिया है। और ये अदरक, इसको भी हम इसमें डालकर पीस लेते हैं। इसमें हम डाल देते हैं और ये अदरक भी कूट के डाल देते हैं। साथ ही हमने अदरक भी डाल दी है। और फिर डालेंगे इसमें थोड़े से ये तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। साथ में इसमें डालेंगे थोड़ी सी चाय की पत्ती, नॉर्मल चाय की पत्ती जो बाज़ार से आती है वो डाल दीजिए। ये इसको पकाएं कि ये आधा कप रह जाए। तो साथियों, हमारा ये काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है और इस काढ़े को हम इस कप में छान लेंगे। इस कप में छानने के बाद ये देखिए, ये आधा कप रह गया है। और अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी मात्रा में चीनी या बूरा। आप बूरा डाल लीजिएगा। ये थोड़ा सा बूरा, हमने इसको ऐसे हिला लिया है। अब साथियों, इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा कलौंजी का तेल। तो साथियों, अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा कलौंजी का तेल, इतना 1/4 चम्मच कलौंजी का तेल डाल देंगे इसमें। और इसको फिर हम ऐसे मिला करके और इसका सेवन करेंगे। तो साथियों, ये कलौंजी वाली चाय तैयार है। मेरे पास कलौंजी का तेल है, इसलिए मैंने कलौंजी के तेल का इस्तेमाल किया है। आपके पास कलौंजी का तेल नहीं है तो आप ये कलौंजी का पाउडर है, ये कलौंजी का पाउडर है। आप इसको इतना 1 चम्मच कलौंजी का पाउडर डालकर फिर इसकी चाय बना सकते हैं। अब साथियों, इसके पीने से लाभ क्या होगा? आपकी श्वास नली में जितना भी मैल जमा हुआ है, बलगम जमा हुआ है और आपकी सांस नली बंद है, आपके दिमाग में जो भी गंदगी जमा है, नाक में जो भी जमा है, वो सब साफ़ हो जाएगा। और आपका जो खांसी है, बलगम है, वो सब निकल जाएगा। दमा रोग पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। तो साथियों, ये है इसकी कलौंजी वाली चाय। अब मैं अपने दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगा कलौंजी तेल के और क्या क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो साथियों, अभी मैंने कलौंजी वाली चाय बनाई है, आप इसको
चाय पीजिए, कलौंजी वाली चाय, और स्वस्थ रहिए। आप इसको पिएंगे धीरे धीरे तो आपको जो है अच्छा लगेगा और आपको मज़ा आएगा इसको पीने में, और आपकी जो है पूरी एकदम श्वास नली पूरी खुल जाएगी और आपको अच्छा लगेगा और बढ़िया लगेगा, आपको कोई बीमारी नहीं होगी। तो साथियों, आप इस चाय का सेवन करें, स्वस्थ रहें। नमस्कार, धन्यवाद।